प्यारे बच्चों, देखो एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। यह मिट्टी खोदने और गड्ढे बनाने का काम करती है। ये देखो बच्चों, बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। यह मिट्टी और मलबा हटाने का काम करता है। प्यारे बच्चों, देखो डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। यह रेत, मिट्टी और पत्थर ढोता है। ये देखो बच्चों, व्हील लोडर। व्हील लोडर को हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। यह मिट्टी और रेत उठाने का काम करता है। प्यारे बच्चों, देखो बैकहो लोडर। बैकहो लोडर को हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। ये खुदाई और सामान उठाने दोनों का काम करता है। ये देखो बच्चों, मोटर ग्रेडर। मोटर ग्रेडर को हिंदी में मोटर ग्रेडर कहते हैं। ये सड़क को समतल बनाता है। प्यारे बच्चों, देखो रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। यह सड़क को दबाकर मजबूत बनाता है। ये देखो बच्चों, क्रॉलर क्रेन। क्रॉलर क्रेन को हिंदी में क्रॉलर क्रेन कहते हैं। ये भारी सामान उठाने का काम करती है। प्यारे बच्चों, देखो टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। यह ऊंची इमारतों के निर्माण में उपयोग होती है। ये देखो बच्चों, मोबाइल क्रेन। मोबाइल क्रेन को हिंदी में मोबाइल क्रेन कहते हैं। ये एक जगह से दूसरी जगह आसानी से जा सकती है। प्यारे बच्चों, देखो कंक्रीट मिक्सर ट्रक। कंक्रीट मिक्सर ट्रक को हिंदी में कंक्रीट मिक्सर ट्रक कहते हैं। यह सीमेंट और कंक्रीट मिलाता है। ये देखो बच्चों, कंक्रीट पंप ट्रक। कंक्रीट पंप ट्रक को हिंदी में कंक्रीट पंप ट्रक कहते हैं। यह ऊंची जगहों तक कंक्रीट पहुंचाता है। प्यारे बच्चों, देखो स्किड स्टीयर लोडर। स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। यह छोटी जगहों पर काम करने वाली मशीन है। ये देखो बच्चों, फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। यह भारी सामान उठाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है। प्यारे बच्चों, देखो ट्रेंचर। ट्रेंचर को हिंदी में खाई खोदने वाली मशीन कहते हैं। यह पाइप और केबल बिछाने के लिए खाई बनाती है। ये देखो बच्चों, एस्फॉल्ट पेवर। एस्फॉल्ट पेवर को हिंदी में डामर बिछाने वाली मशीन कहते हैं। यह नई सड़क बनाने में उपयोग होती है। Looks good. Keep moving forward. प्यारे बच्चों, देखो पाइल ड्राइवर। पाइल ड्राइवर को हिंदी में पाइल ड्राइवर मशीन कहते हैं। ये जमीन में बड़े खंभे गाड़ती है। ये देखो बच्चों, स्क्रेपर। स्क्रेपर को हिंदी में स्क्रेपर मशीन कहते हैं। ये मिट्टी को काटकर एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है। प्यारे बच्चों, देखो ड्रिलिंग रिग। ड्रिलिंग रिग को हिंदी में ड्रिलिंग मशीन कहते हैं। ये जमीन में गहरे छेद करती है।
ये देखो बच्चों, टेली हैंडलर। टेली हैंडलर को हिंदी में टेली हैंडलर कहते हैं। ये ऊंचाई पर भारी सामान उठाने का काम करता Telehandler's है। telescopic boom provides unmatched reach, lifting heavy materials with precision across the busy worksite.